नहीं है। ये तो सामने फाड़ लेने। क्या फिश? ये उसका रान का दे देना 1.5 किलो, उसका दुम्बे का देना। तो बकरा है कि नहीं? दुम्बा। देखिए आपने शक में डाल दिए यार। बकरे का छोटा होता है। असल में 2-3 लड़के आए हैं बाहर से, तो मैंने कहा यार आप इधर आओ, ज़्यादा मज़ा आएगा आपको। वो अच्छी बनाएगा ना, उसको बता देना कि ना इसमें ग्रेवी ज़रा बना देता और मसाला ज़रा वो करा के ना ग्रेवी टाइप बनाना है। सही मिर्च एकदम तेज, दरमियानी सी होनी चाहिए। काली मिर्चों में बनाते हो ना? हाँ, काली और हरी मिर्चों में। हाँ। और ग्रेवी वाला बनाए, सही। वो भी लिख दो उसके ऊपर। ये देखें जा रहे हैं भाई, ये हमारा ऑर्डर इधर आ चुका है। ये देखें इनके चूल्हे देखें बहुत ज़्यादा है। यार ये ना ग्रेवी इसमें रखना ज़्यादा ठीक है। तो ये पीछे पीछे तो ये बहुत चालाक। ये देखें हमारा जो है ना ऑर्डर, हमारा ऑर्डर तैयार होने वाला है। ये भाई लगे हुए देखें, ये देखें सामने 10 मिनट है हमारे ऑर्डर में। ये कीमा खासा जी। तो हमने ये तैयार करवाए, इसको कहते हैं चिकन ग्रेनेड। ये देखें ये खासा बना रहे। ये देखिए कितनी लंबी रोटी। रूफ टॉप सिटी है इनका। ये देखें लोग वो पठानों वाला स्टाइल बना के बैठे हुए हैं। ये देखें कितना चैनल है? निकल आई भाई, मैं कट ली बाहर है वे। चलते ही